बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीउल्लाह, आप देख रहे हैं समीउल्लाह फूड सीक्रेट। तो आज मैं आपके साथ बीफ की बहुत ही आसान और मज़ेदार सी रेसिपी शेयर करने वाला हूं। जैसा हमारा टाइम भी ज़्यादा ना ज़ाया और डिश भी बहुत अच्छी बने, तो आज मैं आपको बीफ चटखारा बोटी बनाने का तरीका बताऊंगा। इंशाल्लाह ताला परफेक्ट बीफ चटखारा बोटी और फटाफट से आप इसको बना सकते हैं। ये बीफ चटखारा बोटी की रेसिपी इतनी मज़ेदार चटखारेदार है और ये बिल्कुल सॉफ्ट और मज़ेदार है। बहुत ही कम मसालों के साथ हम इसको बनाएंगे। तो चलें इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। बीफ चटखारा बोटी बनाने के लिए आधा किलो बीफ का गोश्त लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो बोटी छोटे साइज की है। इसके अंदर एक प्याज जिसको रफली काट लिया ये इसके अंदर शामिल करेंगे। 1 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करेंगे। आधा टीस्पून नमक शामिल करेंगे। अच्छी तरह यहाँ पे इसको मिक्स करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों बहुत ही खास बात है कि आप अक्सर मुझे कमेंट करते हैं कि हमें गोश्त की स्मेल खत्म करने का तरीका बताएं। तो ये देखिए, गोश्त सबसे पहले जब हम इसको इस तरह लहसुन के और नमक में भूनते हैं तो ये पानी छोड़ता है। तो इस पानी को हमने खुश्क लाजमी करना होता है। कुछ लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट इसमें गोश्त डाल के उसमें पानी डाल देते हैं और उसको बॉइलिंग पे रख देते हैं। लेकिन इस तरह से इस पानी को खुश्क करना लाजमी होता है। जो गोश्त छोड़ता है, गोश्त का अपना पानी होता है। तो जब ये खुश्क हो जाए उसके बाद हमने इसके अंदर 1 लीटर पानी शामिल करना है। और 1 लीटर पानी शामिल करके हमने इसको कवर लगाना है और 15 से 20 मिनट के लिए हमने इसको स्टीम पे पकाना है हाई फ्लेम पे। तो इस तरीके से इसकी स्मेल खत्म हो जाएगी, गोश्त में से कोई भी स्मेल नहीं आएगी। तो यहाँ पे देखिए 20 मिनट के बाद अभी मैंने इसको खोला है। तो गोश्त की कंडीशन देख लें। अभी हम इसको चेक करते हैं बोटी की कंडीशन। तो देखिए बोटी सॉफ्ट हो चुकी है। अभी इसके अंदर पानी मौजूद है। तो ये पानी हमने खुश्क करना है। पानी इतना खुश्क करना है कि इसमें बस थोड़ा सा बच जाए, बाकी हमने सारा ड्राई कर देना है। बस हमें तकरीबन 1-2 टेबल स्पून चाहिए इसके अंदर। ये देखिए बस इतनी सी इसकी ग्रेवी चाहिए हमें। तो अभी फ्लेम को बंद कर देंगे, इसको एक बाउल में शिफ्ट कर लेंगे और अच्छी तरह ठंडा कर लेंगे। और गोश्त जब अच्छी तरह ठंडा हो जाए तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। बोटी देखिए बिल्कुल सॉफ्ट है। ये देखिए हमने इसे यहाँ पे फुल गलाना है। ये देखिए इस तरह से अच्छी तरह गला लेना है। और अभी इसके अंदर 1 टीस्पून कुटी मिर्च शामिल करेंगे, 1 टीस्पून चाट मसाला शामिल करेंगे, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर शामिल कर देंगे, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर शामिल करेंगे, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर शामिल करेंगे, 1 चुटकी अजवाइन शामिल करेंगे। और इसके अंदर 1 टेबल स्पून लेमन जूस और 1 टेबल स्पून चिली सॉस शामिल कर देंगे। तो ये मसाले डालने के बाद यहाँ पे हमने इसको अच्छी तरह मिक्स कर देना है। ये देखिए इस तरह से अच्छी तरह इसको मिक्स करेंगे। तो हल्की फुल्की इसके अंदर ग्रेवी है, वो गोश्त की अपनी ग्रेवी जो हमने इसके अंदर रखी थी वही है। तो इतनी कि इसके अंदर ग्रेवी होनी चाहिए। यहाँ पे इसके अंदर 2 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर शामिल करेंगे। तो कॉर्नफ्लोर डालने के बाद फिर से अच्छी तरह यहाँ पे इसको मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे मैं आधा किलो की आपको क्वांटिटी बता रहा हूँ। आप इसको डबल कर सकते हैं, जितना आप बनाना चाहें उतना आप बना सकते हैं। तो ऑयल देखिए पहले गरम कर लिया। गरम ऑयल में ये गोश्त को डालेंगे और यहाँ पे हमने इसको बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना, जस्ट हमने इसको तेज़ आग पे कलर देना है। तो तकरीबन हमें ये बनाने में तकरीबन 3 से 4 मिनट लगेंगे इसको फ्राई करने में। तो 4 मिनट के बाद देखिए माशाल्लाह से कलर आ चुका है इसके ऊपर बड़ा खूबसूरत सा। तो अभी इसको निकाल लेते हैं। और यहाँ पे आपके माइंड में यही सवाल होगा कि ये अंदर से बहुत ज़्यादा सख्त हो गया होगा। तो अभी हम आपको ट्राई करके दिखाते हैं, तोड़ के दिखाते हैं। तो पहले आप इसकी ऊपर की कंडीशन देखें, माशाल्लाह से कितनी ऊपर से क्रिस्पी सा क्रंची सा ये तैयार हुआ है और बड़ा मज़ेदार चटखारेदार सी ये बोटी है। तो अभी तोड़ के देखते हैं, अंदर से देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए माशाल्लाह से अंदर से भी बिल्कुल सॉफ्ट, ये देखिए कितना ज़्यादा नरम है ये गोश्त। तो इसी तरह का ये चटखारा बोटी होनी चाहिए, जैसे ही मुंह में डालें घुल जाए, इतनी मज़ेदार होनी चाहिए। तो इस रेसिपी को आप अपने घर वालों को, बहन भाइयों को, मेहमानों को बना के दें। इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगी, बहुत मज़ा देगी। तो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर दें। समीउल्लाह फूड सीक्रेट चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हमारे चैनल पे मटन की, बीफ की, सीरी पाए की, कलेजी की, ओजरी की तमाम ईद के वाले से सारी रेसिपीज़ मौजूद हैं। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।